Hi guys, this is me Aisha Joshi and you are watching me on the channel of Achieve. So wish you a very very good morning. Hope you all are doing well and enjoying your studies with the channel of Achieve. Okay, and so today I am presenting the Hindu news analysis as we always do. So the first news is based on COVID-19. अभी भी इंडिया कोविड-19 के तहत हर्ड इम्यूनिटी से काफ़ी दूर है, ऐसा कहना है हर्षवर्धन का। यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन ने संडे को बताया कि अभी भी इंडिया जो है वो कोविड-19 से काफ़ी दूर है, काफ़ी उसे वर्क करना पड़ेगा उसकी हर्ड इम्यूनिटी पर। सो फॉर दैट वी हैव टू गो थ्रू दी प्लाज्मा थेरेपी एंड रेमडेसिविर। वॉट इज़ रेमडेसिविर? बेसिकली इट इज़ एन इन्वेस्टिगेशनल Nucleotide analog with broad spectrum antiviral activity. It is not approved anywhere globally for any use. Okay, so remdesivir has demonstrated in vitro and vivo activity in animal models against the viral pathogens MERS and SARS, which are also coronaviruses and are structurally similar to COVID-19. The limited preclinical data on remdesivir is MERS and SARS indicate that remdesivir may have potential activity against COVID-19. So it is an investigational nucleotide analog with broad spectrum antiviral activity. So here you have to remember this. And according to our minister, health minister, it is that we are not nearby the herd immunity, so we have to warn against routine use of remdesivir and plasma therapy. We have to be aware about it, we have to be warned about all these things, and we have to work properly regarding all these matters. In India registered its 6th millionth COVID-19 cases on Sunday, 12 days after crossing 5 million. The country's first case was recorded on 30th January. Aapko pata hai 30th January ko first case record kiya gaya tha. March se jo hai lockdown kar liya gaya tha hamari puri country ke andar. Uske bawajood bhi cases badhte gaye, finally जो है संडे को 6 मिलियन केसेस आ चुके हैं। और मैं आपको बता दूं, बड़े आश्चर्य की बात है कि इससे जस्ट 12 डेज पहले 5 मिलियन थे, मतलब इन जस्ट 12 डेज इट इंक्रीजेस विद 1 मिलियन केसेस। सो इट इज़ क्वाइट शॉकिंग। इवन द सून टू बी रिलीज्ड सेकेंड सेरो सर्वे इंडिकेशंस आर दैट वी आर फार फ्रॉम हैविंग अचीव्ड एनी काइंड ऑफ हर्ड इम्यूनिटी विच नेसेसिटीज that all of us should continue following COVID-19 or COVID appropriate behavior. Okay, it is said by our Union Health Minister, that is Harshvardhan. And according to this, the first sero survey from May have revealed a nationwide prevalence of novel coronavirus infection on only 0.73%. So here it is, 60 lakh infections are here, and we have crossed the ratio, and we have crossed the ultimately we have crossed the date of every individual country by every day spike. Okay, so we need to work on it, and still we have to be aware, we have to be, क्योंकि आपको पता है काफ़ी सारी कंट्रीज़ ने अभी लॉकडाउन इम्पोज कर दिया है, काफ़ी सारी कंट्रीज़ ने और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें कर दी हैं जो समवेयर उन लोगों को कोविड-19 से बचा सकती है, क्योंकि उसके इम्पैक्ट नज़र आ रहे हैं। हमारी कंट्री में भी उसी लेवल पर कोविड-19 स्प्रेड हो रखा है, एंड वी हैव टू बी अवेयर अबाउट ऑल दीज थिंग्स। ओके, द नेक्स्ट इज सल्यूटरी लेसन। The Vodafone case shows why India should not undermine the faith of foreign investors. Foreign investors जो हैं उनके faith को undermine नहीं करना चाहिए। ऐसा ये चीज़ हमें कहाँ से पता चलती है? Vodafone का उस केस से जो recently news में रहा है। Vodafone Group PLC has won yet another round in its 13-year-long battle. 13 साल की लंबी जंग के बाद फाइनली इन्होंने ये राउंड भी जीत लिया है विद इंडियाज टैक्स अथॉरिटी के साथ में। रूल दैट द इंडियन गवर्नमेंट एफर्ट्स टू क्लेम मोर देन 20,000 crore इन टैक्स इंक्लूडिंग रिलेटेड इंटरेस्ट और पेनल्टीज़ को मिला के करीब करीब 20,000 crore से भी ज़्यादा का पैसा जो है क्लेम किया है। इंडियन गवर्नमेंट के एफर्ट्स थे ऐसे वोडाफोन के ऊपर, बट अल्टीमेटली वोडाफोन ने इस एफर्ट को ओवरकम करते हुए, इस एफर्ट को फेल करते हुए इंडियन गवर्नमेंट के, और फाइनली ये केस जीत लिया है।
from Vodafone using retrospective legislation was in clear breach of the fair and equitable treatment protections afforded under Article 4(1) of the bilateral investment treaty between India and the Netherlands. The ruling upholding the British multinational's stand ought to end India's protected and often perverse pursuit of what at the very outset was a highly contentious claim. The dispute began in September 2007 when tax authorities served a demand on Vodafone International Holdings BV for tax. That is said Vodafone's Dutch unit ought to have withheld while acquiring the controlling stake in the erstwhile Hutchison Acer Limited. Okay. So from Hutchison Telecommunication International Limited, since the stake purchase transaction took, देखिए ultimately what happened here by these days, Vodafone जो है अपना multi world level पे जो है spread कर रहा है work को और काफ़ी top level पे चल रहा है, बहुत अच्छी services के चलते. Ultimately finally जो है Vodafone के ये जो case हुआ है recently, उसने ये show कर दिया है कि अब हमें फॉरेन इन्वेस्टर्स का जो फेथ है उसे अंडरमाइन नहीं करना चाहिए. काफ़ी इन्वेस्टमेंट जो है फॉरेन इन्वेस्टमेंट काफ़ी वोडाफोन के अंदर बढ़ने लगा. उस समय इंडियन गवर्नमेंट ने जो है 20,000 crores का क्लेम किया टैक्स के तौर पे. तो अल्टीमेटली वो जो जंग थी वो भी वोडाफोन ने जीत ली है. काफ़ी सारा भी डिस्प्यूट था आपको पता होगा. द कॉस्ट ऑफ डूइंग अदरवाइज विल श्योरली बी ब्रूजिंगली हाई, स्पेशली एट द टाइम वेन PM Modi's fears on opportunity to woo foreign investment. Any failure to learn a statutory lesson from this loss would only serve to undermine overseas investors. But ultimately what happened, जो foreign investors थे उन्होंने जो है अपना investment stakes को कम कर दिया. उसके चलते कई सारा investment loss हमें देखने को मिला foreign investment का, जो कि हमारे लिए बहुत important है. तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट का जो लॉस है वो उस बेसिकली फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है या फॉरेन इन्वेस्टर्स जो है उन्हें किसी भी लेवल पे अंडरमाइन नहीं करना चाहिए. और क्योंकि उसका बहुत बड़ा लॉस हमारी कंट्री को भी भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि अभी रिसेंटली हमने कोविड ये वोडाफोन के केस में देखा है ना. सो इट इज़ ऑल अबाउट इट. दिस इज़ अ स्टैट्यूटरी लेसन फॉर अस टू गो थ्रू द फॉरेन इन्वेस्टर्स एंड टू टेक अ फेथ ऑफ अ फॉरेन इन्वेस्टर एंड डोंट अंडरमाइन द faith of foreign investors at all. Okay, the next news is based on battle for Bihar. Nitish is seeking a new mandate with emotive rhetoric deflecting the debate on performance. The assembly election in Bihar will be taking place in unprecedented circumstances over three phases mein Bihar ke election honge. और जैसे COVID-19 को देखते हुए जैसे कंडीशंस चल रही है, काफ़ी कॉन्फ्लिक्टिंग काफ़ी न्यूज़ में है बिहार के इलेक्शंस. तो लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर या फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में ये इलेक्शंस कंडक्ट होंगे. दिस विल बी द फर्स्ट असेंबली इलेक्शन सिंस कोविड-19 के चलते पहले असेंबली इलेक्शंस होंगे. एंड विथ डिसरप्टेड नॉर्मल लाइफ एंड द परफॉर्मेंस ऑफ द गवर्नमेंट्स ऑन द हेल्थ एंड इकोनॉमिकल फ्रंट्स will become an issue in the election campaign. अब क्योंकि देखिए अभी सबसे बड़ा इशू COVID-19 का चल रहा है, तो हेल्थ इशू सबसे बड़ी बात है. इसी के चलते ये असेंबली इलेक्शन जो है इसके अंदर हेल्थ और इकोनॉमिकल फ्रंट जो है वो बहुत बड़े मुद्दे होंगे इलेक्शन के अंदर, इस कैंपेन के अंदर. अब नीतीश कुमार का रिकॉर्ड रहा है कि वो 15 सालों से वहाँ के CM रहे हैं. आफ्टर इनिशियल इम्प्रूवमेंट्स इन गवर्नमेंट गवर्नेंस के अंदर इनिशियल इम्प्रूवमेंट के साथ में ही उन्होंने 2005 से काफ़ी ग्रो किया है. There was an evident downslide culminating in the bungled handling of the pandemic. He deserted the BJP in 2013 and won the assembly election by 2015 in alliance with the RJD. RJD के साथ में assembly election जीते थे alliance के साथ में. 2013 के अंदर उन्होंने इलेक्शन बीजेपी को डेजर्ट किया था और फाइनली 2015 के अंदर उन्होंने क्या किया, RJD के साथ में मिक्स अलायंस के साथ में इलेक्शन जीते थे. ओनली टू रिटर्न टू द बीजेपीज एम्ब्रेंस सून. हिज पॉपुलैरिटी इज वॉर्निंग वाइल द बीजेपी इज ऑन द डिफेंसिव ऑफ क्वेश्चंस ऑफ बॉर्डर सिक्योरिटी. इकोनॉमिक स्टैग्नेशन एंड फार्मर बैकलैश द स्टेट एंड सेंटर जॉइंटली सेपरेटली
mismanage the return of migrant workers from other states to Bihar during the lockdown. देखिए बिहार की गवर्नमेंट अपने आप में जिस समय इलेक्शन हुए थे 2015 से हम बात कर रहे हैं 2013 से 14 से 15 से फाइनली नीतीश कुमार वॉज द हीरो ऑफ पिक्चर बट फाइनली वैन द लॉकडाउन वॉज इम्पोज तो काफ़ी फ्लक्चुएशन आए. पहले पहले के दौर के अंदर ये सामने आया कि वो बिहार के जो माइग्रेंट्स हैं मतलब जो बाहर वर्क कर रहे थे जो फाइनली बिहार में फिर से आए हैं अपने होम टाउन में उन कंडीशन के अंदर उनको प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं दिया जा रहा था. उनको प्रॉपर लिविंग और फूड पैटर्न नहीं प्रोवाइड करवाया जा रहा था और उनको प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा था. इसको लेकर काफ़ी न्यूज़ में थे बट अल्टीमेटली ही बिहेव लाइक अ हीरो एंड उन्होंने एक स्टंट मारते हुए फाइनली उस पूरी पिक्चर को चेंज कर दिया और काफ़ी न्यूज़ में रही कि बहुत अच्छे से उन्होंने अपनी सारी चीज़ों को मैनेज किया है. राइट तो काफ़ी चीज़ें हैं काफ़ी सारी चीज़ें हैं लॉकडाउन के दौरान काफ़ी फ्लक्चुएशंस आए हैं उनके खुद के करियर के दौरान स्टार्टिंग टू एंड काफ़ी अप्स एंड डाउन्स हमें देखने को मिले हैं काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन्स देखने को मिले हैं. दे हैव हेल्ड टुगेदर ओके टू डिस्ट्रैक्ट द डिबेट फ्रॉम सब्सटेंसिव इशूज टू इमोटिव रेटोरिक द सस्पेक्टेड सुसाइड ऑफ अ फिल्म एक्टर. फाइनली बिहार फिर से एक बार न्यूज़ में तब आया जब उनके फैन कास्ट या अल्टीमेटली हम कह सकते हैं उनके इमोशंस जो थे एक पैरोकियल इमोशन मतलब उनके उनके स्टेट का जो इमोशन था सुशांत सिंह राजपूत की डेथ के बाद में उनके स्टेट का उनसे जो लगाव था उसके चलते बिहार और बिहार की सरकार ने काफ़ी सपोर्ट किया तो उसके चलते भी काफ़ी न्यूज़ में रहा है. सो फाइनली ये जो इलेक्शंस होने वाले हैं वो ये डिसाइड करेंगे कि अब बिहार के अंदर जो है नीतीश कुमार का क्या रोल रहता है. इट इज़ नॉट दैट द एनडीए इज़ फ्री फ्रॉम इंटरनल स्क्वेबल्स. इंटरनल स्क्वेबल्स से बिल्कुल एनडीए फ्री है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है. यूनियन मिनिस्टर रामविलास पासवान इज़ सल्किंग आफ्टर द एंट्री ऑफ अनादर दलित लीडर जीतन राम मांझी के जो कि एक दलित लीडर है उनकी एंट्री के बाद में रामविलास पासवान जो है काफ़ी वो सल्कआउट कर रहे हैं इनटू द अलायंस एंड नाउ स्टिल द सोशल कोलिशन ऑफ अपर कास्ट नॉन यादव बैकग्राउंड बैकवर्ड कास्ट एंड कंसीडरेबल सेगमेंट्स ऑफ दलित्स बिहाइंड द एनडीए इज लार्जली इंटैक्ट एज द कैंपेन formally begins. It is not unreachable but the opposition commanded by RJD leader Tejaswi Pratap does not appear battle ready. So ultimately RJD and जो नीतीश कुमार हैं वो इसके main जो lead में हैं रामविलास पासवान जो कि यूनियन मिनिस्टर हैं और वहीं अगर मैं बात करूं दलित लीडर एक नया दलित लीडर इंट्रोड्यूस किया गया है जीतन राम मांझी तो अल्टीमेटली इन सब की प्रेजेंटेशन से इन सब का जो एक अपीयरेंस है या इन सब की जो बैटल है वो अल्टीमेटली बहुत ही बैड ब्लडेड बैटल है. मतलब हम कह सकते हैं कि वी डोंट नो व्हाट इज़ गोइंग टू बी द नेक्स्ट बट अल्टीमेटली वी कैन से इट इज़ अ पिक्चर विच विल बी गोन थ्रू इट एंड इट इज़ अ motive to go through the rhetoric deflection or deflecting the debate on performance. Okay, so let's see kiska kya performance rehta hai kya jo hai kafi sari cheeze hain jo change hongi in sari situation mein bihar ki sarkar badal jayegi ya wahi rahegi kya jung rehti hai iske andar. The election will be a health check of indian democracy. Finally indian democracy ke post pandemic era ke dauran ek health check ho gayi ye election. There is potential for a new imagination in Bihar but unfortunately that is not visible on the horizon yet. Okay, so let's see what is going to be the next and what will be the consequences, what will be the result of this particular election, what will be the result of Nitish Kumar and all. So let's see what will the battle of Bihar shows to us and other countries. Why this is the first assembly election which will be taken places in or I can say post-pandemic era. Okay, so let's go through the next article. Growth compulsion fiscal arithmetic. Growth compulsions and fiscal arithmetic. The economic situation warrants enhanced government expenditure. The policy challenge is to minimize the growth fall. Economic situations jo hai wo warrant karti hai गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को एनहांस करती है एंड फाइनली द पॉलिसी चेंज इज़ टू मिनिमाइज दी ग्रोथ फॉल जो नीचे जा रही है बेसिकली जीडीपी जो कंटिन्यू नीचे जा रही है फर्स्ट क्वार्टर के अंदर 2021 के
इंडिया की जो ग्रोथ रेट है वो -23.9 में चली गई थी, ये चीज़ अभी अपन ने रिसेंटली देखी है। तो ये हाईएस्ट कॉन्ट्रैक्शन ग्लोबली रहा है, ग्लोबल लेवल पे अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्शन रहा है जीडीपी का। ओके सो द ओके ग्लोबल ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स टू 2020 हैव बीन प्रोजेक्टेड बाय अ नंबर ऑफ मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशंस एंड रेटिंग एजेंसीज इंक्लूडिंग दैट फॉर इंडिया। द 2020-21 रियल जीडीपी ग्रोथ फॉर इंडिया इज फोरकास्टेड इन द रेंज ऑफ -5.8%, दैट इज द आरबीआई ऑफ ओके आरबीआई सर्वे ऑफ प्रोफेशनल फोरकास्टर्स। सो इट इज़ एंड गोल्डमैन सैच हैज़ गोन थ्रू द 14.8% एज वेल एज द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक कॉपरेशन एंड डेवलपमेंट दैट इज़ OECD ऑन इट्स सेप्टेम्बर 2020 एंटरिम इकोनॉमिक आउटलुक हैज़ प्रोजेक्टेड अ कॉन्ट्रैक्शन ऑफ -10.2% इन फिनेंशियल ईयर 2021 फॉर इंडिया। द एनुअल प्रोजेक्शन ऑल्सो इंडिकेट्स द स्ट्रॉन्ग लाइकलीहुड टू नॉमिनल GDP showing a contraction of 2021. The latest data released by the Ministry of Statistics indicates the consumer price, that is CPI inflation rate, by 6.7% of for August 2020. So ultimately देखिए मैं आपको बता देती हूँ इस पूरे डेटा इस पूरे एनालिसिस का जो ये जो पूरा आर्टिकल है इसका सार क्या है। इसके अंदर फिस्कल डेफिसिट को बताया गया है, रेवेन्यू इरोजन को बताया गया है, उसी के साथ में लिमिट्स ऑफ डेफिसिट्स को भी शो किया गया है। सो अल्टीमेटली पूरे आर्टिकल के अंदर जो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर हैं उन्हें एनहांस करते हुए उनके इकोनॉमिक कंडीशंस को जो है शो किया गया है। और रिसेंटली जो कॉन्ट्रैक्शन हमें देखने को मिला उसका ग्लोबल लेवल पे क्या इम्पैक्ट हुआ, या ग्लोबल लेवल का जो है ग्लोबल लेवल पे अगर हम कह सकते हैं कंपेयर करते हैं इस जो कॉन्ट्रैक्शन रिसेंट हमें देखने को मिला उसका अब हमारी इकोनॉमी पे क्या इम्पैक्ट पड़ा है, और आने वाले टाइम में जब पॉलिसी चेंज करते हैं तो उससे ग्रोथ फॉल को कैसे मिनिमाइज़ किया जा सकता है, और क्या सिनेरियो RBI ने क्रिएट किया है आफ्टर दिस ह्यूज कॉन्ट्रैक्शन। और इंडिया लेवल वर्ल्ड लेवल पे जो सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्शन -23% का देखने को मिला है उससे अल्टीमेटली गवर्नमेंट क्या इम्पैक्ट गवर्नमेंट पे क्या पड़ा है इम्पैक्ट, और अल्टीमेटली गवर्नमेंट क्या इम्पैक्ट डालती है अपनी इंडियन सोसाइटी का ग्लोबल लेवल पे। ओके सो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई है, और अगेन जीडीपी को हम कह सकते हैं ट्रैक पे लाने के लिए जो ये जो कॉन्ट्रैक्शन हमें रिसेंट देखने को मिला ग्लोबली इसको ट्रैक पे लाने के लिए गवर्नमेंट क्या एफर्ट्स डाल रही है या क्या एफर्ट्स डाल सकती है, है ना। सो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई है। फिस्कल अर्थमैटिक फिस्कल पॉलिसी को रिन्यू करने की ज़रूरत है, फिस्कल एफर्ट्स डालने की ज़रूरत है, उसी के साथ में रेवेन्यू इरोजन की नीड है, पॉलिसी चैलेंज जो है वो अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज लेकर सामने आया है। सो पॉलिसी चेंज जो अल्टीमेटली ये शो करेगा कि फाइनली ग्रोथ जो है ग्रोथ रेट क्या इम्पैक्ट करती है किसी भी वर्ल्ड की किसी भी कंट्री की इकोनॉमी पर, और ग्लोबल लेवल पे वर्ल्ड लेवल पे क्या इम्पैक्ट करती है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें इस पर्टिकुलर आर्टिकल में डिस्कस की गई है। यू शुड डेफिनेटली गो फॉर इट, अगर आप इसे पढ़ेंगे समझेंगे तभी चीज़ें समझ में आएंगी। और अगर आपको GDP या मैं कह सकती हूँ फिस्कल पॉलिसी फिस्कल डेफिसिट फिस्कल रेवेन्यू और रेवेन्यू के बारे में या फिर डेफिसिट के बारे में आइडिया नहीं है तो मैं पहले आपसे ये आपको रिकमेंड करूँगी कि आप इन चीज़ों को पढ़िए, रेवेन्यू को पढ़िए, डेफिसिट को पढ़िए, और फिस्कल डेफिसिट फिस्कल पॉलिसी क्या है उसको पढ़िए। ये सारी चीज़ें समझने के ग्रोथ कंपल्शन क्या है ये सारी चीज़ें समझने के बाद ही आप अल्टीमेटली समझ पाएंगे कि इस पूरे आर्टिकल में क्या दिया गया है। ठीक है, नाउ द नेक्स्ट न्यूज़ इज़ डायग्नोजिंग व्हाट एल्स मेडिकल एजुकेशन कन्फ्यूजन ओवर पॉलिसी फॉर Human Resource Development and Economic Policy is affecting Quality, Equity and Integrity. The New Education Policy जो है हमारी वो क्या एम करती है वर्ल्ड लेवल पे क्या प्रोवाइड करवाने का एम करती है, तो वो है यूनिवर्सल एक्सेस टू क्वालिटी एजुकेशन, यूनिवर्सली जो है क्वालिटी एजुकेशन तक आना, एंड ब्रिज द गैप बिटवीन द करंट स्टेट ऑफ लर्निंग आउटकम्स एंड वॉट इज़ रिक्वायर्ड। बेसिकली रिक्वायरमेंट क्या है हमारी और हम किस स्टेज पर है एजुकेशन पॉलिसी के तहत या एजुकेशन सिस्टम के तहत, तो इन चीज़ों को ब्रिज आउट करती है। और बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि यूनिवर्सल लेवल पर ज़रूरी है क्वालिटी मेंटेन करने के लिए एजुकेशन के, तो उन सबको यहाँ पे एक्नॉलेज करती है, उन सबको यहाँ पे एक्सेस यूनिवर्सली एक्सेस करने का काम करती है। इट सजेस्ट दैट वेयर इट डिफर्स फ्रॉम प्रीवियस पॉलिसीज इज़ दैट इन एडिशन टू द इशूज़ ऑफ एक्सेस एंड इक्विटी Present policy lays on emphasis on quality and holistic learning.
अभी की जो पॉलिसी है वो किस पर बेस्ड है, रिसेंट जो NEP है जो लॉन्च की गई है उसका किस पे उसका जो है क्या इम्पैक्ट है, और बेसिकली मेडिकल एजुकेशन को फोकस करते हुए यहाँ पर एजुकेशन पॉलिसी को डिस्कस किया गया है। मेडिकल क्वालिटी, मेडिकल एजुकेशन एंड मेडिकल सिस्टम है जो मेडिकल एजुकेशन का, उसे यहाँ फोकस किया गया है, उसकी क्या क्वालिटी, क्या इक्विटी, क्या इंटीग्रिटी होनी चाहिए। जो पॉलिसी को लेकर है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट या इकोनॉमिक पॉलिसी से रिलेटेड जो पॉलिसीज़ हैं उनके ओवर दैट क्या क्या कन्फ्यूजन्स हैं, और वो हमारी क्वालिटी, इक्विटी और इंटीग्रिटी को क्या इफ़ेक्ट, किस तरीके से इफ़ेक्ट कर रहे हैं, या हमारी एजुकेशन पॉलिसी किस तरीके से इफ़ेक्ट कर रही है इन सारी चीज़ों को, ये यहाँ पे डिस्कस किया गया है। ठीक है, तो फंडामेंटल प्रॉब्लम्स को डिस्कस किया गया है, नई एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू जो मिनिस्ट्री है उसे डिस्कस किया गया है, पॉलिसी के तहत जो है काफ़ी सारी चीज़ें जो है डिस्कस की गई है यहाँ पे, जैसे कि हमारी क्वालिटी किस लेवल पे मेंटेन है, इक्विटी और इंटीग्रिटी कहीं किस लेवल पे इफ़ेक्ट हो रही है इकोनॉमिक सॉरी मेडिकल एजुकेशन से या इस न्यू एजुकेशन पॉलिसी से। ठीक है, और नीट जो है उसकी वर्सन्ड इक्विटी को यहाँ शो किया गया है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ शो की गई है। प्राइवेट एंटिटीज़ को लेकर एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड क्या मैटर करता है सक्सेसिव गवर्नमेंट्स को लेकर, और वो क्या जो है हम कह सकते हैं प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, क्या जो क्वालिटी है और इंटीग्रिटी है या इक्विटी है वो किस लेवल पर इफ़ेक्ट होती है प्राइवेट एंटिटीज़ के तहत, और उसे मेंटेन करने के लिए क्या एफर्ट्स डालने की ज़रूरत है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की गई है। सो अल्टीमेटली इट इज़ ऑल अबाउट द न्यू एजुकेशन पॉलिसी एंड इट इज़ ऑल अबाउट द मेडिकल एजुकेशन डायग्नोसिस। ओके, सो लेट्स सी व्हाट इज़ गोइंग टू बी द नेक्स्ट, एंड इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर क्या दिया गया है ये चीज़ मैंने आपसे डिस्कस की। अब जब आप इसे पढ़ेंगे, इन चीज़ों को समझेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि अल्टीमेटली ये क्या आर्टिकल कहना चाहता है। आपकी जो पुअर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है और हायर क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है, रिच क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, उनके बीच के डिफरेंस को यहाँ शो किया गया है ना, और पुअर क्वालिटी के चलते हमें कितना हाई कॉस्ट के पे करना पड़ता है, और बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन के लिए क्या लो कॉस्ट के बेसिस पर जो है डेवलपमेंट नज़र आते हैं, ये सारी चीज़ें इस पर्टिकुलर आर्टिकल में डिस्कस की गई है। होप यू ऑल गॉट इट। ठीक है, सो ये आज जो हमने आर्टिकल्स डिस्कस किए वो सभी इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, और आपके एडिटोरियल सेक्शन के आर्टिकल्स को हमने यहाँ पे उठाया है। आपको कल से और भी बेटरमेंट मिलेगा इसके अंदर, जिसके अंदर हम और भी लिंकेजेस ऐड करेंगे, और भी तरीके से इसको अट्रैक्टिव बनाने की कोशिश की जा रही है। बट टेम्परेरीली आपका न्यूज़पेपर मिस नहीं होना चाहिए, इसीलिए हमने इस आर्टिकल को लिया है, एडिटोरियल सेक्शन को लिया है। ठीक है, सो द थिंग दैट आई वॉन्ट टू शेयर इज़ यू डोंट डिसाइड वॉट योर पर्पज इज़ इन लाइफ, यू डिस्कवर इट। आप डिसाइड नहीं करते कि आपका लाइफ में क्या पर्पज है, आपको उसे डिस्कवर करना पड़ता है। योर पर्पज, योर रीज़न फॉर लिविंग, आप जिस पर्पज से जी रहे हैं वही आपका आपकी जीने की वजह है ना, तो उसे पर्पज को मिस मत कीजिए, पर्पज बनाइए, पर्पज के बेसिस पर चलिए, और पर्पज ही आपको अपनी सक्सेस तक लेकर जाएगा। ओके, सो इट इज़ द मोटिवेशन फॉर टुडे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ ग्रेट टाइम अहेड, एन्जॉय योर लर्निंग, कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग।